إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصأتها فقال قائل ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن فقال قائل وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت رواه أبو داود في كتاب الملاحم تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت مقدسہ پر. محترم سامعین عزیز ماں اور بہنوں, مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی جو چیز ہے وہ ایمان ہے. ایمان کا مطلب یقین ہوتا ہے, جیسا کہ سورہ یوسف میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے سازشی انداز میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں میں ڈالا اور ان کے کرتے پر ایک بھیڑ کو ذبح کر کے خون لگا کر اپنے والد کے سامنے لا کر پیش کیا, تو وہاں انہوں نے کیا کہا تھا, وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقین, آپ ہماری باتوں پر یقین نہیں کریں گے. مؤمن یقین کرنے والا, وما انت بمؤمن لنا, آپ کو ہم پر یقین نہیں ہے گرچہ ہم سچے ہیں. تو مومن یقین کرنے والا ہوتا ہے, کس بات کے پر؟ اللہ کی ذات پر, فرشتوں پر, رسولوں پر, اس کی نازل کردہ کتابوں پر, تقدیر کے پر, قیامت کے دن کے پر. یہ ایمانیات ہے. ان چیزوں میں کہیں پر کسی بھی قسم کا شک اور شبہ ہوگا تو جان لیجئے کہ ہمارا کوئی عمل اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگا, چاہے اللہ کی ذات کے بارے میں کوئی شبہ ہو, اس کی نازل کردہ کتاب, فرشتوں کے بارے میں, رسولوں کے بارے میں, تقدیر کے بارے میں یا آخرت کے بارے میں. شبہ اگر کہیں ہوا تو یہ یقین کی ضد ہے, اور یہی شبہات دراصل ہمارے ایمان کو کمزور کرتے ہیں, یقین کو متزلزل کرتے ہیں.
अब जरूरी नहीं है कि आप अपनी जबान से इकरार करें कि हाँ नहीं मैं अल्लाह के बारे में शक करता हूं या आखरत के बारे में शक करता हूं, नहीं, बल्कि जबान के अलावा हमारा किरदार भी होता है जो ये तरसाता है कि दरअसल हमारे ईमान में कमी है, कहीं कमजोरी है। ईमान जितना मजबूत होगा इंसानी जिंदगी के मामलात उतने बेहतर होंगे, और ये जितना कमजोर होगा तो उतना हम आपसी मामलात में और छोटी छोटी बातों के पर एक दूसरे के साथ बदगुमानी, इख्तलाफ और तनाजात का शिकार होंगे। सहाबा के दरमियान उनका ईमान और यकीन का मेयार बहुत बुलंद था, बड़े बड़े इख्तलाफात यूं ही खत्म हो जाते। बुखारी की मशहूर रिवायत है कि जब दो सहाबी एक जमीन के मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास झगड़ा करने के लिए आए, अपने तनाजे को लेकर आए, तो आपने ही कहा था हो सकता है कि तुम में का कोई शख्स चर्ब जबान हो, अपनी बात को अच्छे तरीके से रखना जानता हो, और मैं उसकी बातों को सुनने के बाद फैसला उसके हक में करूं जबकि फैसला उसके हक में नहीं होना चाहिए, तो जान लेके मेरे पास से जहन्नम का एक टुकड़ा लेकर जा रहा है। अगर दुनिया में नाजायज तरीके से चर्बजबानी की बुनियाद पर, चापलोसी की बुनियाद के पर, चमचागिरी की बुनियाद के पर कुछ हम हासिल कर भी लें जो हमें नहीं मिलना चाहिए, जो हमारा हक नहीं होता है, तो दुनिया में वो मिल सकता है, आखरत में नहीं। बल्कि जितना हम इस तरीके से नाजायज तौर पर कमाएंगे, हासिल करेंगे, चाहे वो इज्जत हो, दौलत हो, शोहरत हो, जो भी हो, उतना जहन्नम का हिस्सा हम खरीद रहे हैं। ये ईमानी कमजोरी है। ईमान जितना कमजोर होगा उतनी खराबियां, उतनी बुराइयां एक मोमिन के अंदर पाई जाएगी। ईमान दरअसल हमारी इम्यूनिटी पावर है, दिफाई कुव्वत। जिस तरह के इंसान के अंदर अल्लाह ने जिस्म के अंदर इम्यूनिटी पावर रखी है, दिफाई कुव्वत, ये जितनी ज्यादा मजबूत होगी बीमारियां उतना कम उसके पर हमलावर होगी, और ये जितना कमजोर होंगी बीमारियां उतना ज्यादा उसके पर अटैक करेंगी। यही मामला दरअसल हमारी ईमानी जिंदगी का है। हमारा यकीन, हमारा ईमान जितना मजबूत होगा, यकीन जानिए कि उतना ज्यादा हम बुराइयों से, खराबियों से दूर रहेंगे, और ये जितना कमजोर होगा उतना ही ज्यादा हमारे पर, चाहे वह अकीदे की खराबियां हो, मामलात की खराबियां हो, शुबहात के फितने हो, ये सारी चीजें हमारे पर हमलावर होगी। ये ईमान की कमजोरी की दलील बन जाती है। कुरान मजीद में अल्लाह ने दो चीजों के बारे में कहा, वला तहीनू वला तहसनू। वहन कमजोरी को कहा जाता है, वला तहसनू हुज्न और मलाल। ये कब वाके होता है? जब इंसान को लगता है कि मैं एक चीज को हासिल करना चाह रहा था लेकिन वो मिली नहीं। इंसान दुनिया में बड़ी तमन्नाएं, बड़ी ख्वाहिशात लेकर आता है, रोजाना उसके दिलो दिमाग के अंदर अजीब और गरीब किस्मों की ख्वाहिशात जन्म लेती रहती हैं। तभी तो गालिब ने कहा था, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा लेकिन फिर भी कम निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इसकी एक मिसाल दी, बाकायदा तजुर्बाती तौर पर लकीरें खींची जमीन के पर, कहा कि ये इंसान की ख्वाहिशात है जो बहुत ज्यादा है। लकीरें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी छोटी खींची थी। इंसान अपनी ख्वाहिशात के पूरा करने में लगा रहता है कि अचानक एक बड़ी लकीर आती है जो तमाम छोटी छोटी लकीरों के पर हावी हो जाती है, और वो है मौत। सारी ख्वाहिशात धरी के धरी रह जाती है और इंसान इस दुनिया से चला जाता है। उसके आगे किसी को चांस और मौका नहीं होता कि मरने, मौत के आने के बाद कोई उम्मीद बाकी रह जाए। तो कुरान ने कहा, पहली चीज ये कि कमजोरी, ये कमजोरी कौन सी? ईमान की, अकीदे की। ये कमजोरी हमारे पर कैसे तारी होती है? अभी जा खास तौर से एक बहुत बड़ा मसला जो कि तहरीकियत के शक्ल में, इख्वानियत की शक्ल में, और हिंदुस्तान के अंदर उनसे मुतासिर वहदत इस्लामी और दीगर तंजीमों की शक्ल में पीछे सीमित थी, इन तंजीमों की शक्ल में
हमें जताया जाता है, हमें यह एहसास दिलाया जाता है कि देखो मुसलमान कमजोर है, हम कुछ नहीं कर पाते। ये सारी चीजें हमें दर्शाई जाती है, बताया जाता है, और बताकर दरअसल ये किया जाता है कि हमें जज्बात में लाया जाए, और जज्बात में आने के बाद जब हम कोई गलत कदम उठाए तो वो खुद हमारे अपने लिए और पूरी मुसलमान कौम के लिए तबाही, बर्बादी और बदनामी का जरिया बने, जैसा कि हम सिमी के नाम के पर देख रहे हैं। कुरान ने कहा वला तहीनू, कमजोर पड़ने की जरूरत नहीं, इसलिए कि अल्लाह ने हमें उतना ही मुकल्लफ जिम्मेदार बनाया है जितनी हमारी इस्तेदार ताकत है। अगर हम अपने घर के मुकल्लफ हैं, जिम्मेदार हैं, तो यह जिम्मेदारी उसी हद तक है। हम पूरी दुनिया के मामलात के जिम्मेदार नहीं है, ये नहीं कि सऊदी अरब के अंदर क्या हो रहा है, कुवैत में क्या हो रहा है, यह जिम्मेदारी हमको नहीं दी गई है। जितनी ताकत है उतना ही जिम्मेदार हमको बनाया गया है। ये मसाइल लेकर आते, देखिए सऊदी के अंदर ये हो गया, सिनेमा खुल गया, वो हो गया, ये उनके अपने जाती मामलात हैं, और गलत है तो गलत है, हम उसे सही नहीं बोल सकते। लेकिन यहां हम अपने मोबाइल के अंदर मस्जिदों में लेकर आते हैं, क्या क्या भरा होता है, क्या उस चीज के पर काबू है? और बात कर रहे हैं इंटरनेशनल आलमी सतह की बातों के पर, ये बात करते हैं अकीदे की, ईमान की, वहां ये हो रहा है, वहां ये हो रहा है, तुम्हारे अपने यहां पर क्या हो रहा है? ना तुम्हारा अकीदा सलामत है, ना तुम्हारे मामला सलामत है। लोगों की गुमराहियां बड़ी खतरनाक है, इतनी शदीद, अल्लाह रहम करे। ये लोगों के हुकूक को गसब करने के बाद आसानी के साथ बैठे हुए हैं, चिल्ले लगा रहे हैं, 10 दिन 20 दिन जमातों के अंदर जा रहे हैं, और पता यह चलता है उनके मामलात को देखने के बाद कि अपने सगे भाई के हक को, बहनों के हुकूक को देने को तैयार नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि उनको जमात के अंदर यह बताया जाता है, ये जिक्र कर लो, फला किस्मों की तस्बीह कर लो, सारे गुना माफ। क्या ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं इल्म था? जो अपने आप को मिंबर के पर पेश किया नमाज के अदा करने के बाद, अपनी वफात से कुछ रोज कबल कहा कि अगर मेरा किसी की जानिब कुछ निकलता है तो वो ले ले, कल ऐसा ना हो कि कयामत के दिन उसके रुपये, पैसे, कर्ज, या मैंने उसके पर कोई ज्यादती की है, उसका बदला मुझे देना पड़े। नबी ने साफ कर दिया कि बंदों के हुकूक की अदायगी में जो कोताही हुई है, नाजायज तरीके से उनका कोई माल लिया, ज्यादती की, जुल्म किया, तो ये ना तस्बीहात से माफ होने वाले हैं, ना तौबा से माफ होने वाले हैं, ना जिक्र अजकार से, किसी चीज से माफ नहीं होंगे जब तक के बंदा माफ ना करे। ये खतरनाक किस्म के फितने हैं, ये चीजों का इल्म नहीं है, बड़े से बड़े गुनाह करते जा रहे हैं, अकीदे की खराबियां, वादतुल वजूद का अकीदा है शिरकिया, बातिल अकीदा कि नाउज बिल्ला हर चीज अल्लाह के जात के वजूद का हिस्सा है। उन्हें यह पता नहीं है कि अल्लाह कहां है। कुरान जा बजा कहता है कि रहमान अर्श पर मुस्तवी है, नहीं पता है, कहते कि हर जगह नाउज बिल्ला मौजूद है, कि क्या बात हुई? ना अकीदा सलामत, ना मामला सलामत। उसके बाद कह रहे हैं इंटरनेशनल सतह की बातों को, मस्जिदों के अंदर वही सऊदी अरब की बुराइयां, इसका हासिल कुछ नहीं है। अल्लाह ने जितना मुकल्लफ बनाया है उतने के हम जिम्मेदार हैं, उससे ज्यादा के जिम्मेदार हम नहीं है। कुरान ने कहा वला तहीनू, कमजोर पड़ने की जरूरत नहीं है, अगर हमारा अकीदा सही है तो मामला सही होंगे। एक बात हमेशा याद रखिएगा, अकीदे की सलामती हमारे मामलात की सलामती और सही होने की जमानत है। अगर किसी के मामला सही नहीं है तो इसका मतलब यह है कि उसका अकीदा सही नहीं है, दोनों चीजें लाजिम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामलात जिंदगी को ईमान बिल्ला और आखरत के दिन के पर ईमान से जोड़ा है, कहा कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदीजारा, जो अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है वो अपने पड़ोसी को तकलीफ ना पहुंचाए। इसका मतलब यह है कि अगर कोई अपने पड़ोसियों को तकलीफ पहुंचाता है उसका ईमान कमजोर है, वो अल्लाह की जात पर आखरत के दिन पर ईमान नहीं रखता, या उसमें कमी है। अगर वो रखता होता
तो इस तरह की खराबियां उसके अंदर नहीं होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है उसे क्या करना चाहिए, फल यकुल खैरन औ लियस्मुत, चाहिए कि भली बात कहे वरना खामोश रहे। किस चीज से आपने जोड़ा, अच्छी बात कहना है वरना खामोशी, ये हमारे मामला से जुड़ी बातें हैं। लेकिन आप क्या कह रहे हैं कि जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है, इसका मतलब ये कि हमारे मामलात उसी वक्त सही होंगे जब हमारा ईमान सही होगा। अगर हमारे मामलात के अंदर खराबी है तो लाजमी चीज है कि हमारा ईमान कमजोर है, हमारा ईमान सलामत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर कहा, तीन मरतबा कहा, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं। साहबा ने पूछा कि कौन, कहा कि जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से महफूज ना हो, यानी जो अपने पड़ोसी को तकलीफ पहुंचाता है। आपने कहा कि वो मोमिन नहीं है, इसका मतलब उसका ईमान कमजोर है। हर चीज, हमारे मामलात, हमारी अच्छाइयां, हमारी बुराइयां, सब इसी के पर मुनहसिर है और इसी चीज से जुड़ी हुई है, मुंसलिक है। कोई ये ना कहे कि मैं अल्लाह की जात के पर बहुत अच्छा ईमान रखता हूं, उसके मामलात खराब है, उसकी तिजारत सही नहीं है। जो अल्लाह आखरत के दिन के पर ईमान रखता है वो अपने मामलात को दुरुस्त करेगा, उसे यकीन है कि मरने के बाद अल्लाह क्या हिसाब देना होगा, उसे यकीन होगा कि मैं अगर तन्हाई में हूं, मुझे कोई नहीं देख रहा है, किसी की आंख में मुझ तक नहीं पहुंच सकती, किसी की रसाई मेरे मामला तक नहीं हो सकती, लेकिन अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ उसे उन सारी चीजों से रोक देगा जो बंदों के सामने करते वो झिझकता है। इसलिए कि ये अल्लाह की जात के पर ईमान का नतीजा है, ये कमजोर पड़ेगा, सारे मामला खराब होना शुरू हो जाएंगे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के दौर खिलाफत में जब ये गली का चक्कर लगाया करते थे, जायजा लिया करते थे, एक औरत कह रही थी, दर्द भरे अशार थे जो पढ़ रही थी, जिसका शौहर मुसलमानों की तरफ से जिहाद पर गया हुआ था। वो कह रही थी कि अगर अल्लाह का खौफ ना होता तो ये चारपाई के पाए चरचरा रहे होते, यानी मैं कोई बदफेली और जिनाकारी कर बैठती, ये अल्लाह का खौफ था जो रोक रहा था तन्हाई में। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने उसके बाद सिपाहियों के पर यह पाबंदी लगा दी कि वो चार महीने से ज्यादा अपनी बीवियों से अलहदा नहीं रह सकते, जितनी मुद्दत तक उनकी बीवियां अलहदगी बर्दाश्त कर सकती है उतना ही रहेंगे, उसके बाद उन्हें वापस आना होगा। ये दलील है अल्लाह के खौफ की, तन्हाई में भी किसी गुनाह की तरफ कदम नहीं बढ़ सकते। आज का नौजवान धड़ल्ले के साथ तन्हाइयों में क्या कर रहा है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। क्या कुछ मोबाइल के जरिए होता है, सब पता है। इंसान के चेहरे के पर अल्लाह ने ऐसे तासुरात रखे हैं कि अगर आपने तन्हाई के अंदर कोई खता गलती की है, गरचे आपके इस अमल के बारे में लोगों को इल्म नहीं, लेकिन चेहरा और खास तौर से माँ बाप ऐसे होते हैं जो अपने बच्चे की खता और गलतियों को समझ जाते हैं कि मेरे बेटे ने कुछ जुर्म किया है, चेहरा छुपा नहीं पाता उस हकीकत को। गरचे हम लोगों से बचकर वो काम करें, चेहरे के पर आया हो जाता है वो सारी चीजें। अरब इन मामलात के अंदर बहुत ही जहादीदा है। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला ने एक यहूदी आलिम थे, तिर्मिजी की रिवायत में है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना तशरीफ आवरी के बारे में उन्हें इल्म हुआ तो वो गए, लोगों ने शोर मचाया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं। ये कहते हैं कि जाकर मैंने जैसे ही नबी के चेहरे को देखा तो मैंने कहा यह किसी झूठे का चेहरा नहीं हो सकता, चेहरा इंसान के मामलात की अक्कासी करता है। अगर वो नेक है, अच्छा है, चेहरा आया कर देगा उसकी अच्छाइयों को, उसकी खूबियों को, और अगर वो बुरा है तो चेहरा उसकी बुराइयों को आया कर देगा, इंसान उसको छुपा नहीं सकता है, मुलम्मा साजी नहीं कर सकता, अल्लाह ने चेहरे को ऐसा बनाया है।
तो कुरान मजीद ने कहा वला तहीनु, कमजोर क्यों पड़ते हो? अगर हमारा ईमान हमारा अकीदा सलामत है तो कमजोर पड़ने की जरूरत क्या है? दुनिया दारुल इम्तिहान है, आज हमें लगता है कि कुफार को गलबा दिया गया है तो वो भी इम्तिहान है। हर किसी की आजमाइश जुदा जुदा है, ऐसा नहीं है कि जो अहले ईमान है दुनिया की सारी कुव्वतें उनको अता कर दी जाए ईमान की वजह से, फिर इम्तिहान कहां होगा? अब यहां पर आप गौर कीजिए कि कुरान मजीद में सबसे ज्यादा जिस कौम का तस्करा है वो बनी इसराइल है। फिरौन और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, वक्ती तौर के पर आप ये कर दीजिए, फर्ज कीजिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुकूमत हासिल है, इख्तियारात हासिल है, दौलत है, सारी चीजें जो फिरौन के पास थी, फौज है, सिपाही है, सारी चीजें उसके पास हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास, और फिरौन के पास कुछ भी नहीं है, बिल्कुल कंगाल बेबस है, तो क्या मुकाबला होता? कोई मुकाबला नहीं था, कोई इम्तिहान कोई आजमाइश नहीं थी। आजमाइश यह है कि हक को अल्लाह तबारक व तआला जाहिरी एतबार से माल असबाब और दुनिया की दौलत और शोहरत से बेनियाज करता है, और यह इसलिए होता है कि हक की जुस्तजू सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है, दुनिया नहीं, और वो सिर्फ ईमान की बुनियाद के पर इस राह के अंदर लड़ता है, चलता है, इस्तकामत इख्तियार करता है। ये अहम चीज यही है, ईमानी पावर जितनी मजबूत होगी इंसान उतना कामयाबी के साथ दुनिया के अंदर तरक्की करेगा। उसे यकीन है अगर वो दुनिया हासिल कर भी ले तो उसको मालूम है कि सब छोड़कर जाना है। सहाबा दो मौके के पर एक बहुत प्यारा शेर कहते थे, अल्लाहुम्मा ला आईशा इल्ला आईशल आखिरा फ़ग़फ़िरिल अंसार वल मुहाजिरा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे कि अल्लाह जिंदगी तो हकीकत में आखरत की जिंदगी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पर रस्मी तौर पर कहते फ़ग़फ़िरिल अंसार वल मुहाजिरा, मेरे परदिगार बस तू अंसार और मुहाजरीन की बख्शिश कर, उन्हें माफ कर दे। इंसान दुनिया में कुछ भी कमा ले, यहां इतनी सारी फिक्र और इतनी सारी आजमाइशें और सताने वाली चीजें उसके साथ लगी हैं, इंसान उसे बच नहीं पाएगा। कुरान मजीद ने एक बहुत प्यारी बात कही, वल्लाहु यदु इला दारि सलाम, अल्लाह तुम्हें सलामती के घर की तरफ दावत देता है। सलामती, सलामती का मतलब क्या? यानी वहां जहनी तौर पर इंसान को सुकून होगा। सबसे बड़ा टेंशन इंसान को यही लगा होता है कि उसे हर किस्म की फिक्र से आजाद कर दिया जाए। इंसान अगर पढ़ाई लिखाई कर रहा है, जवानी के आलम में है, तो इसे इस बात की फिक्र होती है कि शादी, और शादी के बाद फिर उसके सामने मसाइल बच्चों की पैदाइश के परवरिश के आते हैं, और उसके बाद जब ये मरहला बीतता नहीं है कि मौत का बुलावा आ जाता है, बुढ़ापा लगता है, 40 साल 50 साल की उम्र होती नहीं है, मुख्तलिफ बीमारियां दरवाजे के पर आकर दस्तक देना शुरू कर देती है। अभी इन बीमारियों से लड़ते ही रहता है कि बुढ़ापा आता है और मौत की आगोश में सारी चीजों को समेट कर लेकर चला जाता है, खत्म हो जाती है जिंदगी। कुरान ने दो ही जुमले के अंदर पूरी हकीकत को बयान किया, अल्लाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, ज्याती की तलब ने तुम्हें बेगाना कर दिया, गाफिल कर दिया, अपने मकसद से लापरवाह कर दिया, यहां तक कि तुम कब्र तक पहुंच गए। पूरी इंसानी जिंदगी यही है, ज्यादती की तलब, कोई इज्जत में ज्यादती चाहता है, कोई दौलत की ज्यादती की तलब में लगा हुआ है, कोई ख्वाहिशात की ज्यादती की तलब में लगा हुआ है, कोई दुनिया कमाने के चक्कर में लगा हुआ है, बस ज्यादती, ज्यादा से ज्यादा उसे मिलना चाहिए, और नतीजा यह होता है इसी फिक्र में अपनी पूरी जिंदगी लगाता है कि अचानक मौत का फरिश्ता आकर पैगाम देता है और उसके बाद उसके सामने कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचता है, कोई मोहलत नहीं होती है, खत्म हो जाता है मामला। कुरान ने कहा वला तहीनु, कमजोर मत पड़ो, अगर कमजोरी होगी सारे मामला बिगड़ना शुरू हो जाएंगे। अपने ईमान अपने मामलात को खराब मत होने दो। ईमान अगर मजबूत होता है तो उसके उसके असरात मामलात के पर पड़ते हैं। इमाम तिर्मिजी ने एक वाक्य को नकल किया, ये एक सहाबी की आप बीती है, वो अपनी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट बयान कर रहे हैं। हजरत
मरसद बिन अबी मरसद अलगनबी रजी अल्लाह ताला सूरह नूर की तफसीर में हजरत इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक्य को नकल किया। हजरत मरसद बिन अबी मरसद अलगनबी रजी अल्लाह ताला अल्लाह ने अजीब सलाहियत दी थी। ये लोगों के घर में जाते, डाकू थे बहुत बड़े, उन्हें के जानवरों को कांधे के पर रखते, दीवार फलांग कर बाहर, पूरा पूरा जानवर अपने कांधे के पर लाद कर बाहर निकल जाते, इतनी सलाहियत थी। और लोगों को कानो कान खबर भी नहीं लगती कि क्या हुआ, सुबह होने के बाद पता लगता कि जानवर चोरी हो चुका है, डाका जनी के माहिर थे। लेकिन अल्लाह ने दिल में ईमान की रोशनी को दाखिल किया। अगर हम कुछ नहीं भी करते, इस वाक्य के अंदर बहुत सारी बातें हैं, अगर हम किसी को अपने जबान के जरिए इस्लाम की दावत नहीं भी देते हैं, अगर हमारे मामलात हमारे किरदार सही हैं, तो ये दूसरों के ईमान और दूसरों के मामलात की इस्लाह का जरिया बन सकता है। डाकू किस वक्त जाता है डाका जनी के लिए, चोर किस वक्त चोरी के लिए जाता है, जब लोग गहरी नींद सो रहे हैं, जो कि तहज्जुद का वक्त होता है, रात के 2-3-4 बजे का जो मरहला होता है, गहरी नींद में लोग सोए हुए हैं और उसी गहरी नींद का फायदा उठाकर वो चोरी करते। ये भी उसी वक्त एक मुसलमान के घर में दाखिल हो गए तो हैरान हो गए कि जब लोग गहरी नींद लेकर नींद का मजा ले रहे हैं, सो रहे होते हैं, इस घर में आखिर आवाज किस किस्म की आ रही है। उन्होंने पहले कुरान मजीद को कभी नहीं सुना था, कान लगाकर सुना तो अल्लाह का कलाम था और वो अरबी समझते थे। अल्लाह के इस कलाम ने दिल के अंदर घर कर दिया। हालांकि वो गए थे चोरी करने के लिए, डाका जनी के लिए, लेकिन अल्लाह ने उसी अमल को उनकी निजात का और इस्लाम के पर आने का जरिया बना दिया। मुसलमान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना तशरीफ लाए। तशरीफ लाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने कलमा पढ़ना चाहा, मुसलमान होना चाहा, लेकिन एक बात उन्हें सता रही थी, एक फिक्र उन्हें खा रही थी कि मैंने बहुत ज्यादा गुनाह किए हैं। सही बात है, लोगों के माल को इस तरीके से लूट लेना, चोरी कर लेना, जिसके यहां चोरी होती है, डाका जनी होती है, उसे एहसास होता है, उसके सरमाए को, उसके असासे को पल भर में गायब कर दिया जाता है, क्या एहसास होता है, ये तो वही जानता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल इस्लाम यहदिमु मा कबला, इस्लाम अपने से पहले के गुनाहों को मिटा देता है। तुम इस्लाम लेकर आओ, मुसलमान हो जाओ, अल्लाह तुम्हारी मगफिरत करेगा। मुसलमान वे नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह के रसूल से सवाल कर रहे हैं, यही ईमान की रोशनी है। कहा कि अल्लाह के रसूल मुझे अब करना क्या है। ईमान जितना मजबूत होगा, इंसान उतना हलाल और हराम के बारे में सोचेगा, जायज और नाजायज के फर्कों को जानने की कोशिश करेगा। यहां तो ताजिर यह समझता है कि जब तक हम धोखा नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, तब तक हमारी तिजारत में बरकत नहीं होगी। इस्लाम के बिल्कुल खिलाफ मिजाज, हम ये समझते हैं कि जब तक हम चालबाजी नहीं करेंगे, तब तक दुनिया के अंदर तरक्की नहीं कर सकते। ये सारी बेवकूफियां हैं। जाहिरी तौर के पर लगता है कि कुछ हासिल होता है, लेकिन उससे 10 पढ़ बल्कि उससे कहीं ज्यादा चला भी जाता है। और सबसे बड़ी बात, खुद इस तरह की हरकत के करने वाले के दिल में अगर ईमान बाकी है, तो ये उसे खुद कचोके लगाता है कि मैंने गलत किया है, दिल मुतमईन नहीं होता। तो ये गए, जाने के बाद नमाज अदा की, नमाज पढ़ने के बाद पूछ रहे कि अल्लाह का रसूल अब मुझको करना क्या है, हलाल और हराम की तमीज। अल्लाह का रसूल ने कहा पहले क्या करते थे, कहा कि डाके डालता था। अल्लाह का रसूल ने कहा कि वही काम करो। वो कहने लगे कि अल्लाह का रसूल मैं डाके डालूं, एक नमाज पढ़ने के बाद जिंदगी के अंदर कितनी बड़ी तब्दीली आई, यहां हम 5 वक्ता नमाज अदा कर रहे हैं, उसके बाद क्या हलाल और हराम की तमीज हमारे अंदर पैदा हो रही है, यानी हम वो इनकलाबी नमाज पढ़ ही नहीं रहे जो मतलूब है, हम एक रस्म अदा कर रहे हैं, सब आ रहे हैं जुमा की नमाज पढ़ने के लिए, जोहर की पढ़ने के लिए, हम भी आ रहे हैं। नमाज इनकलाबी होना चाहिए, जो हमारी शख्सियत हमारे किरदार को तब्दील करे। अगर वैसी नमाज हम नहीं पढ़ते तो क्या फायदा उस नमाज का, नमाज के पर नमाज पढ़ते जा रहे हैं,
हज भी अदा कर चुके हैं, उमरा भी अदा कर चुके हैं, लेकिन हलाल हराम की कोई तमीज नहीं, जायज और नाजायज का कोई फर्क नहीं, सब पता है, और उसके बाद भी हराम चीजों की तलब है, नाजायज चीजों को अपनाने की तमन्ना है, इसका मतलब यह है कि वो नमाज हम अदा ही नहीं कर रहे जो रब को मतलूब है, जो इंसान की शख्सियत उसके किरदार को तब्दील करती है। अल्लाह के रसूल ने कहा कि देखो पहले तुम ये काम गलत इरादे से नुकसान पहुंचाने के लिए किया करते थे, अब यही काम तुम फायदा पहुंचाने के लिए करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाहियतों को गट्सों को जाया नहीं करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी खसूसियत है, आपकी शख्सियत अगर इस एंगल से आप देखेंगे, इस जाविये से, तो हैरान होंगे कि शख्सियत को पढ़ना, कौन किस सलाहियत का माहिर है उसे उसी फन के अंदर इस्तेमाल करना, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा था। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला मैदान जंग के माहिर थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उन्हें दावत और तबलीग के मैदान में इस्तेमाल नहीं किया। हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला ये मैदान दावत और तबलीग के माहिर थे, चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार से बैत करने के बाद हिजरत से 2 साल पहले मदीना के अंदर उन्हें बहसियत दाई और मुबल्लिग बनाकर भेजा। नतीजा यह था कि 2 साल के अंदर, मकसद क्या था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के मदीना हिजरत करने से पहले मदीना में इस्लाम मुतारफ हो जाना चाहिए, सारे लोगों को पता लग जाना चाहिए कि इस्लाम क्या है, मुसलमान कौन है, ताकि मुसलमान जब मदीना आए तो उन लोगों के लिए अजनबी ना रहे, कोई हमारी मुखालफत ना करे। ये जमीन हमवार की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। चुनांच नतीजा ये था कि हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले मदीना का कोई घर ऐसा नहीं था जहां तक इस्लाम को ना पहुंचाया हो, या उस घर में का कोई शख्स मुसलमान ना हुआ हो। सरदारान के पर खुसूसी मेहनत की, बहुत अच्छे अंदाज से आप इन सारी तफासिल को सीरत की किताबों के अंदर पढ़ सकते हैं। कहने का मकसद यह कि जो जो फील्ड का माहिर था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी मैदान के अंदर उसे पनपने का और सारी सलाहियतों को इस्तेमाल करने का मौका दिया। अल्लाह के रसूल ने कहा कि देखो मक्का के अंदर हमारे कुछ मुसलमान साथी हैं जिन्हें जबरदस्ती कैद करके रखा गया है, तुम अपनी इस सलाहियत जो डाका सनी के लिए इस्तेमाल किया करते थे उसी सलाहियत के बलबूते के पर हमारे उन मुसलमान साथियों को छुड़ा लाओ। उन्होंने वैसा ही किया। ये कहते हैं इनकी जिंदगी का दूसरा अहम पॉइंट, पहला तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद ईमान कितना पावरफुल था, हलाल और हराम की तमीज पैदा हो गई। अब वहां मक्का जाने के बाद अनाक नामी एक शनासा थी, एक औरत थी, जिनसे इनके जमाने जाहिलियत में मुसलमान होने से पहले नाजायज ताल्लुकात थे। उस औरत ने रात में साए की बुनियाद के पर पहचान लिया कि ये मरसद है। जैसे ही देखा कि ये मरसद है, कहा कि आज रात हमारे बिताओ, दावत जिना दी। हजरत मरसद ने कहा कि इन हाथों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर बैत कर ली है, अब ये गुनाह की तरफ नहीं बढ़ सकते। उसने कहा कि अगर मेरी बात नहीं मानोगे शोर मचा दूंगी। कहा कि चलेगा। उसने शोर मचा दिया, ये भागे और एक टीले के नीचे जाकर छिपे। वो कहते हैं कि लोग मेरी तलाश में उस टीले के बिल्कुल करीब आ गए, यहां तक कि उन्होंने वहां पेशाब भी की, मैं वहीं मौजूद था लेकिन किसी ने मुझे नहीं देखा, अल्लाह की तरफ से हिफाजत थी। उसके बाद जब ये चले गए, मैंने मुसलमानों को आजाद कराया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना जाकर सवाल किया कि क्या मैं अनाक से निकाह कर सकता हूं, मैं जायज तरीके से अपनी ख्वाहिशात पूरी कर सकता हूं। तो कुरान मजीद की आयत नाजिल हुई, अज़ानियतु ला यनकिहु इल्ला ज़ानिन औ मुशरिक, कि किसी बदकार जिनाकार औरत से वही मर्द शादी करेगा कि जो जानी होता है, जो मुशरिक होता है। कुरान मजीद ने जानी और मुशरिक दोनों को एक ही मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया। क्यों? इसलिए कि दोनों जायज मकाम को छोड़कर नाजायज मकाम और नाजायज हुदूद के अंदर दाखिल होते हैं। शिर्क करने वाला अल्लाह की इबादत के बजाय गैरुल्लाह की इबादत करता है, उसको इबादत करना चाहिए लेकिन अल्लाह की।
ऐसे ही जानी, अल्लाह ने हमको मना नहीं किया है कि हम अपनी ख्वाहिशात नफसानी की तकमील ना करें, करें लेकिन जायज तरीके से जैसे होना चाहिए, दोनों एक ही मकाम के पर। जानी औरत ये अपने शौहर के साथ, अपने जायज शौहर के साथ बेवफाई करती है, और मुशरिका जो होते हैं ये अल्लाह तबारक व तआला के साथ बेवफाई करती है। बेवफाई दोनों जगह है, एक बंदे के साथ है और दूसरे अल्लाह के साथ बेवफाई है। कुरान ने इसीलिए दोनों को एक ही मकाम पर इस्तेमाल किया। इस वाक़े के अंदर बताने का मकसूद यही था कि अल्लाह पर यकीन एतमाद जितना पुख्ता होगा, चाहे लोगों की नजरों के सामने हो, जैसा कि उन्होंने नबी से सवाल किया मुझे करना क्या है, जो लोगों की निगाह में अमल आता है। तन्हाई में उस औरत ने दावत जिना की, हालांकि जाहिलियत के जमाने में उसके साथ इस तरह के मरासिम थे, लेकिन इस्लाम आने के बाद इन सारी चीजों के पर पाबंदियां लगा ली। कितना वक्त बीता था, कुछ ही दिन, और इतने असरात जिंदगी के पर। यहां हम खानदानी मुसलमान पैदाइश से लेकर जवानी और उम्र के अखीर मरहले तक, ये बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ने हमको इस्लाम की तौफीक अता की है, लेकिन साथ ही साथ हमारे मामला सही होना चाहिए, यही हमारे ईमान की सलामती का जरिया है। अगर हमें मामला के अंदर खराबियां हैं, इसका मतलब यह कि हमारा ईमान सलामत नहीं है। कुरान ने साफ कहा कि ना तुम्हें कमजोर पड़ना है, ना तुम्हें गमजदा होना है। जो चीज तुम्हें दुनिया में चाहत के बावजूद नहीं मिल पाई, इसका मतलब यह था कि वो तुम्हारी तकदीर नहीं थी। हम दुनिया में बहुत सारी ख्वाहिशात रखते हैं, चाहे वह औलाद की हो, बीवी की हो, दौलत की हो, इज्जत की हो, शोहरत की हो, जो भी चीजें हैं, बहुत चाहत के बावजूद वो नहीं मिल पाती। इसका मतलब यह है कि वो हमारी तकदीर नहीं थी, उसके पर गमजदा होने की जरूरत नहीं है। वो तकदीर नहीं थी, क्यों गमजदा? जो तकदीर का हिस्सा नहीं है उसके पर गम मनाने की जरूरत क्या? कुरान ने कहा व अंतुमुल आलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो सबसे बुलंद तुम ही रहोगे। अगर हमारा ईमान, हमारा अकीदा सलामत है तो दुनिया में हमसे बेहतर कोई नहीं, इसलिए कि सलामती और अच्छाइयां सिर्फ ईमान के साथ जुड़ी हुई है। ईमान का मतलब यह नहीं है कि सिर्फ आप जबान से कलमा पढ़े, ईमान का मतलब यह है, ईमान के बारे में खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना कि अल ईमान बिदू वसितूना औ सबऊना शोबा, कि ईमान की 60 से या 70 से ज्यादा शाखें हैं। फअफ़दल कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे आला और सबसे बेहतर कलमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार है, और सबसे निचले हिस्से के अंदर है इमातुल अदानी तरीक, रास्ते से तकलीफदा चीज को हटाना। ये नहीं कि अतिक्रमण करना, तकलीफदा चीजों को डालना, इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। यहां हम ये भी खताएं करते हैं कि हमारी अपने घरों के सामने नालियां खोते हैं, आने जाने वाले लोगों के पर गंदगी, ताफुन, ये सारी चीजों के जिम्मेदार हम हैं। कितनी बातें की जाए, एक एक जुमले के अंदर आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी बड़ी हकीकतों का लाकर जमा कर दिया। हमारी जात से अगर किसी को भी तकलीफ हो रही है, चाहे अल्लाह को हो या बंदे को, इसका मतलब हमारा ईमान कमजोर है, उतनी खामी पाई जा रही है हमारे ईमान के अंदर। दोनों चीजें लाजमी है, हम अल्लाह की बंदगी अच्छे तरीके से करें और बंदों के साथ हमारे मामलात बेहतर होना चाहिए। अगर कोई पंज वक्ता नमाजी हो, हज अदा करे, हर साल हज अदा करे, उमरे के ऊपर उमरा कर रहा है, लेकिन लोगों के साथ उसके मामलात अच्छे नहीं, उसका अखलाक, उसका रवैया बेहतर नहीं, उसकी जबान अच्छी नहीं, इसका मतलब यह है कि ईमान उसके पर असरअंदाज हुआ ही नहीं है। अल्लाह के साथ साथ बंदों के साथ भी मामला बेहतर होने चाहिए। मैंने एक हदीस पेश की थी, इख्तिसारन उस बात को पेश करके अपनी बात को मुकम्मल कर देता हूं। बहुत मशहूर रिवायत है अबू दाऊद की, किताबुल मलाहिम, जहां जंगों का चैप्टर है। हमारी ईमानी कमजोरी का नतीजा इज्तिमाई तौर पर क्या होगा, इस हदीस के अंदर बयान किया गया। मैंने तो अभी ये जो बातें बताई थी वह इनफरादी थी, कि इनफरादी तौर पर हमारी ईमानी कमजोरी का नतीजा क्या है, मामलात की खराबी, यह हमारे ईमानी कमजोरी की दलील है। और दूसरी चीज इज्तिमाई तौर पर, यानी पूरी कौम ही ईमान की कमजोरी का शिकार हो जाए, तो अल्लाह फिर पूरी कौम के पर दुश्मनों को मुसल्लत कर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा करीब है वो जमाना
कि तुम्हारे खिलाफ उम्मतों को दावत दी जाएगी, इनवाइट किया जाएगा, जिस तरह के दस्तरखान के पर बैठा हुआ शख्स दूसरे को इनवाइट करता है। आप दस्तरखान पर बैठे, कोई आ गया तो आप दावत देते कि आप भी आ जाइए, खा लीजिए। तो मुसलमान इस तरह दस्तरखान की जीनत बन जाएंगे। एक बात याद रखिएगा, एक छोटा सा परिंदा मुर्गे को आप दस्तरखान के पर नहीं रख सकते। कब रखेंगे? जब उसको जबह कर दिया जाता है। तो मुसलमान जब अपने ईमानी पावर को खो चुके होंगे तब ये दस्तरखान की जीनत बनेंगे। जब इनका ईमान सलामत था, ईमानी पावर मजबूत थी, तो ये अरब से निकलकर वक्त की सुपर पावर से टकराते थे, चाहे वो ईरान हो, रूम हो, जो भी हो, हर किस्म की ताकतों को अपने पैरे तले रौंद दिया था। ये ईमान की पावर। अल्लामा इकबाल ने कहा था, बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कभी है। इन बाजुओं में जाहिरी नहीं ईमानी पावर होना चाहिए। जब दुनिया के पर इस्लाम छाएगा, मुसलमान छाएंगे, और अगर ईमानी कमजोरी है तो हम अपने आप के लिए मसला बन जाएंगे, पड़ोस के लिए मसला बन जाएंगे, मुसलमानों के लिए मसला बन जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत प्यारी बात कही, तबरानी वगैरह की रिवायत में है, अहब्बुन नास अनफाउहुम, के लोगों में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब कौन है? अनफाउहुम, जो उन्हें सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाए, यानी उसके किरदार, उसके अमल, उसकी जबान किसी चीज से तकलीफ ना हो। जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान किया, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमुन मिन लिसानिही व यदिही, हकीकत में मुसलमान वो है जिसकी जबान और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। आप गौर कीजिए कि आपके हाथ, आपके जबान, इन चीजों से दूसरों को तकलीफ होती है या तो उन्हें फायदा होता है। तो ये ईमानी पावर। एक मुर्गो को कभी अगर दस्तरखान के पल लाना है, उसको जबह करना होगा, तो ईमानी पावर खत्म हो चुकी होगी, उसके बाद मुसलमान दस्तरखान की जीनत बनेंगे। साहबा ने कहा कि अल्लाह के रसूल, क्या उस वक्त हमारी तादाद कम होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, बल्कि तुम्हारी तादाद ज्यादा होगी। और आज देखिए, करोड़ों की तादाद में मुसलमान है, करोड़ों की तादाद में, 57 ममालिक मुसलमानों के पास है, लेकिन तुम्हारी हालत क्या होगी? सैलाब के पर बहने वाले कोड़ा और करकट की तरह, कचरे की तरह। ये हमारी बस्तियां भी तरसाती है कि मुसलमान कौन है। हमारी बस्तियों से समझ में आ जाता है कि मुसलमान की क्या कंडीशन है। एक गैर मुस्लिम की बस्ती में जाइए, वहां साफ सफाई, जबकि हमको यह बताया गया कि अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। कितनी सफाई हम अपने घरों के अतराफ में, अपने इलाकों में रखते हैं, गौर कीजिएगा। कोड़ा करकट की तरह, कचरे की तरह, कोई हैसियत नहीं। सैलाब का पानी जहां चाहता ले जाकर फेंक देता है। यह हालत मुसलमानों की, और वही हो रहा है। जब मुसलमानों के पर जिस तरीके से जो चाहता है वो करके निकल जाता है, बर्मा में आपने देखा क्या हुआ, अफगानिस्तान के अंदर क्या हुआ, इराक में क्या हो रहा है, फलस्तीन के अंदर मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, मुल्क शाम में तकरीबन 10 लाख से ज्यादा मुसलमानों को शहीद किया जा चुका है। बिल्कुल कोड़े करकट की तरह, कचरे की तरह बनाकर रख दिया गया, कोई आवाज उठाने वाला, कोई बोलने वाला नहीं। ये मुसलमानों की हालत जो आपने बयान की थी, बयान ही वही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर बयान की। ये ऐसा क्यों होगा? उसकी वजह आपने बताई, तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारा खौफ निकाल लिया जाएगा, इसलिए कि ईमान मजबूत होगा तो दूसरे डरेंगे, ये कमजोर होगा हर कोई चढ़ दौड़ेगा। हमारी शान, हमारी शौकत ईमान की बुनियाद पर, कुरान की बुनियाद पर, मुसलमान होने की बुनियाद पर है। हम ये समझते हैं कि गैरों की नकाली करेंगे, उनके त्योहारों की नकाली करेंगे, उनकी तरह रहना सहना बनाएंगे, उनकी तरह वजाकता बनाएंगे, उनकी तरह लिबास पहनेंगे, तब कहीं जाकर हमें दुनिया में इज्जत मिलेगी। नहीं, हजरत उमर फारूक ने कहा था, नहनु कौमुन अअज्जनल्लाहु बिलइस्लाम, हम वो कौम है जिन्हें अल्लाह ने इस्लाम की बुनियाद के पर इज्जत दी। अगर कोई शख्स इस्लाम के अलावा कहीं और इज्जत तलाश करने जाएगा, उसे इज्जत नहीं सिर्फ जिल्लत मिलेगी। और हम जिल्लत तलाश कर रहे हैं, इज्जत नहीं,
इज्जत तलाश करना है तो हमें ईमान में इस्लाम के अंदर मिलेगी। तो दुश्मनों के दिलों से खौफ निकाल लिया जाएगा और हमारे दिलों के अंदर क्या डाला जाएगा, अल्लाह के रसूल ने कहा कि वहन डाल दिया जाएगा। वहन कमजोरी को कहा जाता है। उसके बाद भी साहबी ने सवाल किया कि अल्लाह के रसूल ये बताइए कि वहन क्या है। कहा हुब दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत मौत से नफरत। और ये चीज बिल्कुल नुमाया तौर के पर है। अगर एक शख्स हलाल और हराम की तमीज खो देता है, जायज और नाजायज का फर्क छोड़ देता है, दूसरों के हुकूक के पर नाजायज तौर के पर कब्जा करता है, गसब करने की कोशिश करता है, जुल्म करता है, ज्यादतियां करता है, अपनी दुनियावी पावर का गलत इस्तेमाल करता है, सब दुनिया की मोहब्बत की अलामत है, उसे मौत से नफरत है। सहाबा वो थे जो मौत के पीछे भागा करते थे और शहादत के जरिए उन्होंने मौत को जावेदानी जिंदगानी अता की। मौत ऐसी थी जिसके पर जिंदगी रश्क करती थी, सहाबा थे इसलिए कि उन्हें मौत से नफरत नहीं थी, उन्हें दुनिया से मोहब्बत नहीं थी, वो मोहब्बत जो नाजायज मोहब्बत होती है। ये सब ईमानी कमजोरियां हैं। बहुत सारी चीजें पेश की जा सकती है लेकिन ये हदीस हमारे सामने इज्तिमाई तौर पर हमारी कुव्वत और हमारी शान और शौकत की कमी की दलील पेश कर रही है। अगर हमने इन चीजों को समझ लिया तो फिर इंशाल्लाह हमारे मामलात की इस्लाह हो सकती है। इसलिए कि हम जितना दूर निकल चुके हैं तो जाहिरी बात है कि अगर हम अपने सही मकाम के पर आना चाहते हैं तो हमको पलट कर आना होगा, तौबा करना होगा, इस्तिग़फ़ार करना होगा और सही मंजिल की जानिब कदम उठाना होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस बात की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम व मलिकुन बरौफुर रहीम।